दोस्तों कॉप्सिल वेट कफ सिरप क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। कॉप्सिल वेट कर क्विक रिलीफ देने वाली दवा होती है जो 3 तरीके से काम करती है। आपको चेस्ट कंजेशन को ट्रीट करता है, कोल्ड को ट्रीट करता है और थ्रॉट डिस्कम्फर्ट को ट्रीट करता है, जिससे वेट कफ को आराम मिलता है। दोस्तों ये बेसिकली कफ के समय में हमारे इस एरिया में बहुत अच्छे से कफ जम जाता है, जिससे आपको सांस लेने में दिक्कत आती है, बार बार खांसी चलती है। ऐसे समय में इसको यदि खांसी को ट्रीट करना है तो ये वाला कफ निकालना ज़रूरी होता है। इसके लिए 2 दवा होती है इसमें, एम्ब्रोक्सोल और गुआनिफेसिन। ये दोनों दवाइयाँ म्यूकोलाइटिक एक्शन देके इस कफ को बाहर निकाल देता है, म्यूकस को बाहर निकालता है, जिससे विंड पाइप खाली हो जाती है और आपको कफ से रिलीफ मिलता है। दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। पूरा वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी